नमस्कार दोस्तों, पूनम किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे गुड़ पाक। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल कितना परफेक्ट बना है। और बिल्कुल आप इसी तरीके से अगर बनाएंगे तो आपका भी ऐसा ही बनने वाला है, एकदम से खस्ता। तो इसके लिए करना क्या है आपको, इसके लिए हमने जो सामग्री चाहिए वो हम आपको बताते हैं। तो इसके लिए हमने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं और हमने गुड़ लिया है। ये 500 ग्राम गुड़ है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा कटोरी मूंगफली के दाने हैं, गोंद है, छुआरे हैं, काजू है, बादाम है और मखाना है। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप इतने ही ड्राई फ्रूट डालें, कम भी डाल सकते हैं। जो आपके पास अवेलेबल हो वो उनको डाल सकते हैं आप। अब इनको क्या करेंगे, ये जो ड्राई फ्रूट है इनको हम भून के और इनको पीस लेंगे। ऑलरेडी हमने इसका पाउडर बना लिया है, पहले से ही भून के पीस ले लिया है। तो अब हम कढ़ाई लेंगे, उसमें हम 2 चम्मच देसी घी डालेंगे। घी गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है। तो अब हम इसमें डालेंगे गोंद और इसको मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे, जिससे कि ये अंदर कच्चा ना रहे, अच्छे से भुन जाए। इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। अच्छे से भूनना है, इसके अच्छे फूले हो जाएं उसके बाद ही इसको निकालना है। तो देख सकते हैं आप, ये अच्छे से फूले बन गए हैं। अब इसको बाहर निकाल देते हैं। अब इसी घी में हम मूंगफली भून लेते हैं। ये कच्चापन ख़त्म होने तक इसको हम भूनेंगे। तो ये मूंगफली भुन गई है, इसको भी निकाल लेते हैं। अब इसी घी में ये दोनों चीज़ें हम भून लिए हैं, इनको हम पीस के रख लेते हैं एक साइड। ठंडी होने के बाद पीसना है इसको। और ये ड्राई फ्रूट भी हम साथ में पीस लेंगे, सारे भून के। और इसमें से कुछ थोड़े से काजू हम निकाल के साइड रख देंगे, जिससे कि हमें थोड़े डेकोरेशन के लिए चाहिए होंगे। अब इसी घी में हम 1 कटोरी गेहूं का आटा डालेंगे और इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे भूनना है। गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है बिल्कुल भी, ना मीडियम करना है, स्लो पे भूनना है। अगर इसमें घी कम लगे तो आप थोड़ा 1 चम्मच घी और बढ़ा सकते हैं। और धीमे धीमी आंच पे इसको भूनना है अच्छे से, जब तक आटे का कलर ब्राउन ना हो जाए तब तक भूनना है। तो आप देख सकते हैं ये आटा अच्छे से भुन गया है, कलर चेंज हो गया है, खुशबू बहुत बढ़िया आने लगी है। अभी इसको बाहर निकाल लेते हैं। अब हम इसी कढ़ाई में ये गुड़ डाल देते हैं, छोटे छोटे टुकड़े करके गुड़ डाल देते हैं। हमने आपको बताया, आप क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, इसमें बहुत सारा आयरन होता है गुड़ में। सर्दियों में तो ये बहुत फ़ायदा करने वाली है। आप जो महिलाओं के बच्चे होते हैं उनको आप रोज़ाना एक पीस देंगे दूध के साथ, तो उनके लिए भी काफ़ी हेल्दी है। और घर में कोई भी बड़ा बुजुर्ग है, बच्चे हैं, यंग लोग हैं, सभी लोग एक एक पीस खाएं दूध के साथ, तो हड्डियों में ना दर्द होगा ना कुछ। इसमें 1 चम्मच हमने चाशनी ये बन गई है गुड़ की। थोड़ा सा पानी डाल के हमने ये चाशनी बना ली है। और उसमें हमने ये 1 चम्मच सौंठ पाउडर डाल दिया है। तो आप इसे किसी को भी दे सकते हैं, कोई भी खाए, एक एक पीस बस बहुत है। अब हम इस चाशनी में ये आटा जो गूंद के रखे हैं वो डाल देते हैं और इसको भी मिक्स करेंगे अच्छे से। अब हमने जो ड्राई फ्रूट पीस के रखे थे, इसमें हमने आधा कटोरी कोकोनट पाउडर मिक्स कर दिया है। जो कोकोनट बुरादा होता है वो वाला। अगर आपके पास साबुत नारियल है तो उसको आप ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो देखिए ये सारे ड्राई फ्रूट हमने पीस लिए थे, उनको इसी में डाल दिया है चाशनी में, गुड़ की चाशनी में। और गैस का फ्लेम स्लो रखना है इस टाइम।
अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि इसमें कोई भी गुठली सी ना दिखे। तो आप देख सकते हैं ये कढ़ाई छोड़ने लगा है नीचे से, आप देख रहे हैं। इस तरह चलाए जब हम चला रहे हैं तो ये कढ़ाई को छोड़ रहा है। तो ये हमारा परफेक्ट पूरी तरीके से बनके तैयार हो गया है। अब हम एक थाली में घी लगा दिए हैं और उसको इसमें पलट देते हैं। बहुत हेल्दी रेसिपी है, सर्दियों में बना के रखें। पूरी सर्दियों के लिए आप ये यूज करें गुड़ की जगह। आपको बहुत एनर्जी मिलेगी और आपको सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी नहीं होने वाला है। एक पीस खाएं दूध के साथ और इसके ऊपर हम जो हमने काजू काट के रखे थे वो डाल देंगे। इसको हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए और ये ज़्यादा टाइम नहीं लेती है जमने में। तो इसको रखे हुए लगभग 15-20 मिनट हुए, इतने देर में ही ये जम के तैयार हो गई है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से कट रही है। आप इसी तरह अगर जमाएंगे तो ये बिल्कुल टाइट नहीं होती है और एकदम सॉफ्ट रहती है। इस तरह आप एक पीस निकालें, उसके बाद सारे पीस अपने आप निकल आएंगे। देखिए कितनी लाजवाब लग रही है। देखिए कितनी आसानी से टूटी है, बहुत सॉफ्ट बनी है, बहुत बढ़िया लाजवाब बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो देख सकते हैं इसी तरह कितनी आसानी से सारे पीस निकल आएंगे। जो बड़े हों उनको छोटा छोटा कर लें, बस एक पीस काफ़ी है। बहुत हेल्दी रेसिपी है, तो एक बार आप ज़रूर बनाएं हमारे तरीके से। और ये बिल्कुल फेल होने वाली नहीं है, आप इस तरीके से बनाएंगे। वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स।